एक दफा का जिक्र है, एक सरसब्ज मैदान में जहां हर रंग के जंगली फूल खिले हुए थे, एक नन्ही सी कैटरपिलर बेला रहती थी। वो एक खुश मिजाज छोटी मखलूक थी जिसका जिस्म जामनी धारियों से ढका हुआ था, जो पत्तों में घुल मिल जाता था, जिन्हें वो सारा दिन मजे से खाती रहती थी। बेला अक्सर आसमान में उड़ते हुए तितलियों को देखती, जिनके पर धूप में कौसो कज़ा की तरह चमकते थे। काश मैं भी उनकी तरह अलिफार सकती, बेला ने एक आह भरी। एक धूप वाले दिन बेला की दोस्त, एक अक्लमंद बूढ़ी लेडी बिग डार्ट, इसके करीब आकर बैठी। सब्र करो, बेला, डार्ट ने मुस्कुराकर कहा। हर मखलूक का चमकने का वक्त आता है, बस बढ़ते रहो और तुम देखोगी। बेला ने पत्तों को चबाना जारी रखा और हर दिन बड़ी होती गई। मगर जैसे जैसे दिन गुजरते वो थकावट महसूस करने लगी, एक गहरी और जादुई सी थकन। अपनी जिबिल्लत पर भरोसा करते हुए बेला एक ऊंचे दरख्त की शाख पर चढ़ गई और अपने गिर्द एक रेशमी कोकॉन बनाना शुरू कर दिया। कोकॉन के अंदर वक्त जैसे थम सा गया। बेला ने आसमान में अलिफारने के ख्वाब देखे। इसका दिल खुशी से भर गया। क्या ही खूब होगा हुआ के साथ रक्स करना और बादलों को छूना। हफ्तों बाद एक गर्म बहार की सुबह बेला जाग गई। इसने अपना छोटा सा जिस्म खींचा और खुद को मुख्तलिफ महसूस किया, हल्का और मजबूत। एहतियात से इसने अपना कोकॉन तोड़ा। हैरत की बात यह थी कि अब वो एक लंबी रेंगती हुई कैटरपिलर नहीं रही, बल्कि इसके नाजुक परों पर नारंगी, सियाह और सफेद नक्शो निगार बने हुए थे। मैं एक तितली बन गई हूँ, बेला ने खुशी से कहा। इसने अपने परों को आजमाया और शाख से अलिफारों भरी। ऊपर से दुनिया बहुत बड़ी और रोशन लग रही थी। बेला गालबूहे के खेतों के ऊपर से गुजरी, नरम हुआ के झोंकों के साथ रक्स किया और यहाँ तक के डार्ट के पास से भी गुजरी, जो नीचे से जोर से खुशी का इजहार कर रही थी। अपनी नई जिंदगी को दरियाफ्त करते हुए बेला को अपनी जिंदगी के सफर की अहमियत का एहसास हुआ। एक अंडे से लेकर एक रेंगती हुई कैटरपिलर तक, पुरसुकून कोकॉन से लेकर अपनी पहली परवाज तक, हर मरहले ने उसे मजबूत और बहादुर बनाया था। इस दिन से बेला मैदान में अलिफारती रही, खुशी फैलाती और हर कैटरपिलर को याद दिलाती, सब्र करो और अपने सफर पर भरोसा करो। तुम्हारा चमकने का वक्त भी आएगा। और सूरज की रोशनी में इसके परों की चमक के साथ बेला खुशी खुशी जिंदगी गुजारती रही, तब्दीली और उम्मीद की अलामत बनकर।